फाइव चैनल पीर की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाइयों आज जो मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए वजीफे के साथ जो आपने टैटर डिस्क्रप्शन और थमनेर से पर भी लिया होगा और अंदाजा भी हो गया होगा कि दिल और सांस की बीमारी का अल्लाह पाक के कलाम के साथ इलाज रात को सोते वक्त सिर्फ ग्यारह मरतब अल्लाह के दो नाम पालने जिंदगी भर कभी भी दिल और सांस की बीमारी नहीं होगी आज आपकी खिदमत में हाजिर हूं, एक नए वजीफे के साथ उम्मीद है आपको हमारे वजीफे पसंद आ रहे होंगे वजीफा शुरू करने से पहले मैं आपसे चंद अहम बातें करना चाहता हूँ और वो चंद अहम बातें यह है कि जो भी वजीफा होता है या जो भी वजायफ होते हैं वो अल्लाह की तरफ से ही होते हैं यानी जो भी तरीक वजीफे होते हैं वो अल्लाह के कल ही होते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें आइकन को प्रेस करें और कमेंट जरूर दिया करें ताकि मेरा हौसला बने शुक्रिया अल्लाह के क़लमात में आप जानते हैं कितनी ताकत होती है तो हमें चाहिए कि हम इन वज़ैब को सच्चे दिल और कामिल ईमान के साथ करें ताकि हमें इन वज़ैब से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके और हम अपने मकासद में कामयाब भी हो सकें अल्लाह तबारक वाता बफूर रहीम है करीम है कर्म करने वाला है हमारी परेशानियां खत्म करने वाला है इसलिए सच्चे दिल के साथ अल्लाह पाक से मांगी अल्लाह पाक बड़ा गफ़ुर रहीम करीम है वो हम सब को देगा और हमारी मुश्किल भी ख़त्म करेगा जो बीमार हैं उन्हें शफा याबी अता फरमाएगा अल्लाह के नामों के वज़ैफ़ पढ़ें जो बता रहे रो उनके ऊपर अमल करें हर इंसान की कोई ना कोई ख्वाहिश होती है हर इंसान की कोई ना कोई दिल्ली तमन्ना होती है जो कि पूरी नहीं हो पा रही होती वो चाहता है कि मेरी बस ये दिली तमन्ना मेरी बस ये दिली मुराद पूरी हो जाए तो मेरी जिंदगी में सकून आ जाए तो इस किस्म की तमन्नाओं को पूरा करने के लिए हमें वजायफ का सहारा लेना पड़ता है तो हमें इन वज़ायफ को कामिल यकीन के साथ करना चाहिए ताकि हमें कामयाबी हासिल हो सके अल्लाह पाक बड़ा गफूर और रहीम है इन वज़ैफ को सच्चे दिल और काम ईमान के साथ करेंगे ताकि हमें इन वज़ैफ से बहुत से ज्यादा फ़ायदा हासिल हो सके और हम अपने मकासद में कामयाब भी हो सके अपने मकासद को हासिल करने में आप सोच रहे होंगे कि यह कितना बड़ा वजीफा होगा नहीं जी नहीं ये सिर्फ और सिर्फ एक या दो मिनट का वजीफा है ये आपको सोते वक्त करना है सोते वक्त जो शख्स सोते वक्त दिल पर बाया हाथ रख कर अल्लाह ताला के दो इश्म पढ़ेगा अल्लाह त दो इश्म पढ़ेगा वो पूरी जिंदगी कभी भी उसे दिल और सांस की बीमारी नहीं होगी हती कि उसकी मुश्किल भी खत्म होगी उसके लिए आसानियां भी पैदा की जाएंगी हार आने वाली तकलीफ भी ख़त्म होगी और वो वजीफा क्या है सोते वक़्त आपने जो पन्ना है या बाईसों या नूरों दोनों को मिलाकर ग्यारह मरतबा पा लेना है या बाईसो या नूर हो या बाईसो या नूरो या बाईसो या नूर हो या बाईसो या नूरो या बाईसो या नूरो यह आपने ग्यारह मरतबा पढ़ना है या बाईसो या दिल की बीमारियाँ, सांस की बीमारियाँ, सीने के तमाम अमराज का खात्मा होगा दिल नुरानी होगा यादाश्त तेज होगी और गुनाहों से नजात नसीब होगी इबादत और विदायत के रास्ते आसान होंगे और हर किस्म की बीमारी से महफूज रहेगा वजीफे में कामयाबी के लिए चंद हदायात पर अमल करना बहुत बहुत जरूरी है सबसे पहले कि आपने जो भी वजीफा करना हो एक तो ये वजीफा है इससे हट के कोई भी वजीफा अगर आप शुरू करते हैं जो अहम बात है वो ये है कि वजीफा अल्लाह पाक के क़लाम में कुरान मजीद की आयात होते हैं और इन्हीं कलमात को आपने सच्चे दिल कामिल आप खुद अंदाजा लगाएं कि अल्लाह के क़लमात में कुरान पाक के की जो आयात होती हैं या अल्लाह के जो नाम हैं उनमें कितनी ताकत होती है अगर हम इनको वज़ाइफ को सच्चे दिल और काम ईमान के साथ करेंगे तो अल्लाह ताला हमारे लिए हर तरह की बीमारियां ख़त्म कर देगा हमारे दिली अमराज भी ख़त्म कर देगा हमारे सीने के अमराज भी ख़त्म कर देगा हमारी यादाश्त भी तेज़ हो जाएगी हमें गुनाहों से नजात भी नसीब होगी इबादत और वलायत के रास्ते भी हमारे लिए आसान हो जाएंगे हर किस्म की बीमारियाँ खत्म हो जाएंगी और हर किस्म की बीमारियों से हम महफूज रहेंगे हमें हर वक्त अमल करने के लिए सच्चा दिल होना जरूरी है ईमान साथ होना जरूरी है ये यकीन के साथ करना है ताकि हमारी मुरादें पूरी हों हमारे लिए जिंदगी में सुकून आए हमारी दिली तमन्नाएं पूरी हों हमें सुकून मुजसर हो और इन वजायफ करने से हमें आसानियाँ ही आसानियां मिलती हैं और हदायत वो है कि आपने इस वजीफे को भी कामिल यकीन के साथ करना है और इसके साथ साथ आपने अल्लाह से सच्चे दर से अपने गुनाहों की तोबा करनी है और अल्लाह ताला के हजूर गर गरा कर गिर गा कर माफी मांगनी है अपने अमालों को लेकर क्योंकि यहाँ पर एक अहम बात बताता चलूँ कि इंसान अपने गुनाहों की वजह से भी इस कि जो दुआएं हैं वो कबूल नहीं होती तो हमें अपने गुनाहों की माफी मांगनी चाहिए और इस तरह से वजीफा है जो हमारा कामिल हो जाएगा सच्चे दिल के साथ आपने यह वजीफा करना है साफ नीयत के साथ करना है दुआ के लिए हाथ उठाएं या बारी ताला या वाद शरीक ए मोहम्मद खातम नबीन सल्हसलम के महबूब हमें सीधे रास्ते पर चला हमारी मुश्किल ख़त्म कर जो बे उलाद हैं उन्हें नेक उलाद अता फरमा जो बीमार हैं उन्हें शफा याबी अता फरमा जो क़ैद हैं उन्हें रिहाई अता फरमा बार हमारे दिलों के राज आप जानते हो हम नहीं जानते हमारे दिलों के राज आप जानते हो हमारी मुश्किल ख़त्म करें हमारे लिए आसानियाँ पैदा करें लोगों के उन लोगों के अंदर शुमार करें जिनसे आप राजी हों और जिनसे आपका प्यारा महबूब सल्हुआ वसल्लम राजी है बार हमारी दुआएं मंजूर कर बार हमें मांगना नहीं आता बिन मांग आता फरमा बार हम दर बदर भटक रहे हैं हम अरे रिस्क में इजाफा फरमा हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर हमारे घरों में मुहब्ते पैदा कर हमारे माँ बाप के साया कैम रख बार जन के वालदे चले गए उनकी बख्शिश कर और जन के हयात है उन्हें सलामत रख बार जो बीमार है उन्हें शफा या भी अता फरमा बार हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर हमें मांगना नहीं आता बिन मांग अता फरमा हमारी हार ने ख्वाहिशात पूरी कर बार बे उलादों को अता फरमा बार जो बेटिया